अरे भैया जी रहने तो तुमसे नहीं निकलेगी ट्रैवलिंग, मैं निकाल देता हूँ अपने टायरों से। अबे साले एक कार के नीचे लगाऊंगा तो पूरे 10 टायर निकल जाएंगे तेरे। भूल मत, मैं इंडिया का टोचन किंग हूँ, नंबर 1 टोचन किंग। अब तो मेरे यहाँ कोई भी नहीं टिक पाता, ना ही तुम टिक पाओगे ना ही स्वराज। अबे साले भैया जी के बारे में अगर और कुछ मिला तुझे यहीं फेल दूंगा। अरे भैया वो बातें छोड़ो, अभी तो सभी के दिलों में मैं ही हूँ। अच्छा तू है, आया तो फिर देख लेते हैं कमेंट में किसके ज्यादा फैन है।